मेरे 3 सबसे फेवरेट जानवर, और लास्ट वाला तो आपका भी फेवरेट होगा। सबसे पहले सबसे फेवरेट बिज्जू। नाम पे मत जाना, क्योंकि गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड ने इसको सबसे निडर जानवर होने का खिताब दिया है, क्योंकि शहद चाटने के बाद ये शेर या मगरमच्छ से भी लड़ जाता है और सांप को तो लंच में खा जाता है। नेक्स्ट मेरी प्यारी बिल्ली, क्योंकि इन्हें 25-30 मंजिल से भी फेंक दो, मजाल है जो मर जाए। ऊंचाई से गिरते ही तो पैराशूट सा बन जाती है, लेकिन कसम से मैंने कभी गिरा के चेक नहीं किया, मैं तो बस साइड में खड़ा हुआ देख रहा था। क्या चाहते हो? नेक्स्ट जो मेरा सबसे फेवरेट जानवर है वो है कुत्ते से भी ज्यादा वफादार मेरा दोस्त। इस वीडियो को अपने दोस्त के पास भेजकर उसे भी बताओ ये खूबसूरत फैक्ट।